हे गाइस, मेरा वे नवीन आप देख रहे हैं नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे Realme C71 के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू फिक्स साउंड प्रॉब्लम सॉल्यूशंस। तो गाइस अगर आपको जब भी कोई भी नोटिफिकेशन प्राप्त होता है तो आपके फ़ोन में आपको साउंड शो नहीं करता है, साउंड प्राप्त नहीं होता है आपके फ़ोन में, तो आप चाहते हैं कि यह प्रॉब्लम्स को आप ठीक करें। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो इसके लिए आपको सिंपली सेटिंग्स ओपन करना है, डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स। एंड सेटिंग्स ओपन करने के बाद आप साउंड एंड वाइब्रेशन सेटिंग्स पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आप चेक कर लीजिएगा कि आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे तो नहीं है। अगर आपका फ़ोन साइलेंट मोड पे होगा तो आप अपने फ़ोन को साइलेंट मोड से हटा दीजिएगा। एंड यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशंस वॉल्यूम, अलार्म वॉल्यूम गाइस फुल इंक्रीज कर दीजिएगा। एंड यहाँ से आप सेटअप कर दीजिएगा रिंगटोन्स एंड नोटिफिकेशन टोन्स को। तो आप स्टेप से जैसे ही सेटिंग्स करेंगे तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएंगी। तो गाइस ये था आज का हमारा टॉपिक। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।